हेलो गाइस, वेलकम बैक। तो गाइस वेलकम मेरे व्लॉग में आप सभी का। तो गाइस टाइम 5 बज चुके हैं शाम के। तो गाइस बच्चे मेरे पास आ चुके हैं, बार बार आ रहे थे गाइस कि भैया वीडियो बना लो, कुछ बना लो खाने के लिए, भैया वीडियो बना लो कुछ खाने के लिए। फिर मैंने बोला बच्चों को, मैं नहीं आप कुछ भी नहीं बनेगा मन की वीडियो। तो बच्चे जा चुके हैं वापस अपने घर। तो गाइस मैं बच्चों को सरप्राइज़ करने वाला हूँ। मैं भी सामान लेके आता हूँ कुछ बनाने के लिए बच्चों के लिए। फिर बच्चों को मैं बताऊंगा कि बच्चों आ जाओ वीडियो बनेगी, तो बच्चे वापस खुश हो जाएंगे गाइस। तो अभी हम मिलते हैं कुछ सामान लाके गाइस। बाय तब तक। हाँ बच्चों, क्या चाहिए आज? क्या बनाने वाले हैं बच्चे? गाइस ये देखो हम पास्ता बनाने वाले हैं गाइस। ये गाइस देखो पेड़ लगे हुए हैं पपीते के बहुत सारे हैं। तो गाइस ये देखो गाइस, इधर ये टमाटर लगे हुए हैं गाइस। बाकी तो और कुछ अभी खत्म हो गया गाइस। इधर ये देखो और भी टमाटर, ये देखो गाइस, ये देखो गाइस। तो गाइस अभी गाइस बस आप लाइक शेयर और हमें सपोर्ट किए जाइए। आज हम जलाएंगे आग। और आग कैसे जलाएंगे? माचिस से। नहीं, माचिस से नहीं बच्चे, और माचिस से आग नहीं जलाते हैं। तो कैसे जलाते हैं भैया? तुमको तो पता ही है, जो नए हैं उनको बताओ कैसे जलाएंगे। लकड़ियों से। तो इसी बात पे लाइक शेयर कमेंट कर देगा गाइस। तो गाइस हमारे पास कुछ भी नहीं है, हम इसी से लकड़ियों से आग जलाएंगे गाइस। गाइस आपको तो पता ही है देखो हम आग कैसे जलाता है बच्चों। हम हरदम ऐसे जलाते हैं गाइस। आपने तो हमारी वीडियो देखी होगी। उससे पहले बोलना मत। आप देख सकते हो हम जलाने वाले हैं आग, लकड़ी से आग। बच्चों आप बोल रहे थे ना आग कैसे जलाते हैं? लकड़ी से जलाएंगे अब आग, देखो ना बिना माचिस के। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो गाइस आपको तो पता ही है हम हरदम ही ऐसे जलाते हैं आग। अब गाइस हम स्टार्ट करते हैं, देखना। अब इसको थोड़ा पास कर लेता हूँ। धुआं निकलना तो बता देना। गाइस इसमें बहुत मेहनत लगती है। अरे हाँ भैया धुआं निकल रहा है थोड़ा थोड़ा सा। इसमें से कुछ नहीं होगा बच्चों। अभी तो और मेहनत करनी पड़ेगी भैया। भैया अभी तो थोड़ा थोड़ा सा निकल रहा है। ये तो बहुत ही थोड़ा है भैया। रुक जाओ भी निकलेगा। हाँ निकल रहा है। देख सकते हो गाइस आँच लग चुकी है। तो गाइस देख सकते हो, कुछ पन्नी होनी तो मुझे जल्दी से। इसमें बहुत ही मेहनत लगती है। अगर ये बुझ गई तो फिर और नहीं जलेगी गाइस। गाइस आपको ऐसा लग रहा होगा कि तुरंत जल गए गाइस, 1 घंटा हो गया इसको घिसते घिसते हैं। देख सकते हो मेरे कितने पसीना आ गए गाइस। वो तो क्या है गाइस, हमने ना वो वीडियो, मेहनत लगती है बच्चों को, कुछ करना है इतना वो नहीं है। वो क्या है गाइस, हमने ना वीडियो पोस्ट कर दी थी क्योंकि है ना बहुत टाइम लग जाता है। और हमारे पास इतना अच्छा फोन भी नहीं है जिससे हम बहुत बड़ा रैम वाला खरीद पीछे सकें। पीछे जल्दी से, पीछे हो जाओ। जिसको खाना है। पन्नी दो जल्दी, बच्चों खड़े हो के सब के सब। ना बैठ जाओ बच्चे, बैठे रहो। बैठे रहो। भैया ये लो डब्बे पे ला दो। ना इसकी जरूरत है, जल गई। तो गाइस इधर कर। गाइस देख सकते हो आग जल चुकी है। अब आने वाली है हमारी कढ़ाई। बोतल दे पानी की। तो गाइस पहले हम मैकरोनी को उबालेंगे, उसके बाद छौंकेंगे। बहुत मेहनत लगती है। कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइस भैया आप देख सकते हो ऊपर ढकने के लिए तस्तरी। कोई जरूरत नहीं है तस्करी की। गाइस हम इसमें डालते हैं पानी। पहले हम इनको बॉईल करेंगे मैक्रोनी को गाइस। बच्चों आप दूर हट जाओ, आपके हाथ जड़ सकते हैं। बच्चे पीछे हो जाओ, पीछे तुम पीछे बोल रहा हूँ ना, पीछे। और पास से पकड़ाओ मुझे। भैया पानी देना, पास दे देंगे, पानी दीजिए। पहले ना को भीड़ से बाहर कर देना। गाइस देख सकते हो अब हमारा चूल्हा रेडी हो चुका है और हमारा हलवाई भी एकदम रेडी। तो गाइस हम आपके लिए मेहनत करते हैं, कृपया करके तो गाइस ये देखो चूल्हा हमारा रेडी। कितनी मस्त बेहतरीन आग लग रही है गाइस। और ये बच्चे बैठे हुए हैं गाइस। तो गाइस ये देख सकते हो, गाइस ये देख सकते हो आप लाइव देख। गाइस ये देख सकते हो लाइव आपके सामने चल रहा है सब कुछ। ये खाना वाना गाइस
अब बच्चों को लग रही है भूख, तो बच्चे बैठे हैं शांति से। मैंने इनको बोल दिया अगर जो भी आवाज़ करेगा मैं उसको भगा दूंगा, तो ये शांति से बैठ गए हैं। तो बच्चों जाके क्या करना है अपने अपने फ़ोनों में, तुमको भी करना है जाके, ठीक है, और जो देखने वाले हैं उनको भी करना है। तो गाइस ये देख सकते हो, इधर ये हो रहा है पास्ते, मतलब बॉईल हो रहे हैं, और इधर ये हमारे जो भी है प्याज टमाटर मसाले ये कटे हुए हैं गाइस। इन बच्चों ने तो गाइस भी करा दिया था, तेल भी फैला दिया था। तो गाइस बच्चों ने ऑयल भी फैला दिया, तो हम दोबारा से ऑयल लेके आए थे। तो ये देख सकते हो गाइस, आप थोड़ा पास से दिखाते हैं आपको। मुझे ऐसा लग रहा है इसमें पानी थोड़ा कम रहेगा। हाँ वो ला रही है ना त्रिशा। अच्छा, तो गाइस ये देख सकते हो आप, ये हमारा चूल्हा। मोटी लकड़ी लगा। गाइस ये देख सकते हो हमारे पास्ते बॉईल हो रहे हैं, और ना रहा है। ये देख सकते हो, और ये बच्चे बैठे हुए हैं गाइस। ये देखो सबको भूख लग रही है गाइस, और ये हमारा उस प्याज टमाटर कटे हुए हैं गाइस। ये देखो, ये देखो गाइस बच्चे कैसे बैठे हैं उदास एकदम। इनको बोल दिया कि बस तुम्हें आवाज़ नहीं करनी, तो बिल्कुल ऐसे उदास हो गए हैं। अब गाइस बच्चे बोलते नहीं तब भी अच्छा नहीं लगता, तो बच्चे थोड़ा थोड़ा बोल सकते हो तुम, ठीक है, इतना तेज भी मतलब नहीं कि बार बार, ठीक है। ओके। आराम आराम, थोड़ा पीछे होके बैठ जाओ, मैंने बोला ना तुमको पीछे हो जाओ, तुम बार बार आगे आ जाते हो। बस पीछे जाओ छोटे बच्चों, क्योंकि ना इनको आगे का खतरा हो सकता है। तो गाइस ये देख सकते हो, अभी कुछ ही टाइम लगेगा, फिर हम बच्चों को फ्री कर देंगे जल्दी से गाइस। काट लो उनका बच्चा, अभी कुछ ही टाइम में हमारे बॉईल होने लग जाएगा। तो गाइस आप हमारे चैनल को तब तक लाइक शेयर फॉलो सब्सक्राइब सब कुछ कर दे गाइस, आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। भैया पसीने आ रहे हैं हमको भी गर्मी में बैठ। और गाइस 1000 सब्सक्राइबर पूरे होने पर हम बच्चों को बढ़िया कुछ बना के खिलाएंगे उस दिन। और गाइस ये आपके ऊपर है, आप कब हमारे 1000 सब्सक्राइबर पूरे कंप्लीट करवाओ। जैसे ही कंप्लीट होते ही बच्चों को दाल बाटी बना के खिलाएंगे उस दिन। प्लीज गाइस सब्सक्राइब कीजिए, हम पूरी रात जंगल में रुकेंगे। आपको एक सब्सक्राइब करोगे तो हमको बहुत मोटिवेशन मिलेगा। ओके ठीक है। और अगर आपने 1000 सब्सक्राइबर करवा दिए तो हम पूरी रात जंगल में रुकेंगे गाइस। 1000 जो देखने वाले हैं ये कुछ भी कर सकते हैं, ये 1000 क्या ये लाखों करवा सकते हैं रात रात में। प्लीज गाइस आपका एक लाइक हमको बहुत बड़े 2 घंटे में भी ये लाखों क्या करोड़ों करवा सकते हैं। देखने वाले हैं ये कुछ भी कर सकते हैं, ये किसी को भी वायरल कर सकते हैं, और ये हमको भी वायरल करेंगे किसी दिन। क्यों गाइस सही बोल रहे हैं ना हम? आप किसी को वायरल करते हो हमें भी करोगे। हमेशा आपका सपोर्ट बना के रखना गाइस, एक प्रार्थना। ओके बच्चों बस, अब गाइस हम मिलते हैं कुछ देख सकते हो। टाइम बाद। हमारे ये बॉईल हो चुके हैं तो भैया हमारे लिए प्याज टमाटर काट रहे हैं गाइस, और ये हमारी परिवार बैठे हैं, ये हमारे दोस्त हैं, फैमिली। और आप भी हमारी फैमिली हो गाइस, गाइस जो आप देख रहे हो सब, आप भी हमारी बहुत अच्छी फैमिली हो। तो गाइस देख सकते हो हम इस घर के इधर आ जाइए इधर। अब गाइस ये देख सकते हो, लब तू कहाँ पटाख दे, देख सकते हो हम पास्ता को मतलब वो कर रहे हैं। क्या है ये देखो गाइस, अब हम ऑयल गरम करने वाले हैं इसी कढ़ाई में। ऐसे देख सकते हो पास्ता। ये देखो हमारे पास्ता रेडी हो चुके हैं, इसे मुझे दे दे इसको। इसको है ना मिट्टी में इधर रख देता हूँ इसको ना, चल हाथ में रख लेता हूँ। इसको पानी निकाल, गाइस ये देख सकते हो, इसका पानी निकाल भैया, इसको नीचे रखो, तेल देते हैं। ये देखो गाइस, ये हमारी इसी में हम अब ऑयल डालने वाले हैं, क्योंकि इसको धोएंगे तो इसका टेस्ट खराब हो जाएगा। अब गाइस ऐसे ही अच्छा लगता है, क्योंकि टेस्ट इसमें अभी आएगा जो आएगा, और चूल्हे पे तो कुछ अलग ही टेस्ट आएगा गाइस। ये देख सकते हो, अब इसमें गाइस जाने वाला है प्याज, पहले और जाएगा मिर्च। गाइस इसमें मिर्च, और फिर प्याज, उसके बाद फिर टमाटर।
गाइस अभी हमारा ऑयल हो चुका है गरम, ये देख सकते हो आप। और इसमें हम डालने वाले हैं मिर्च डाल। ये हमने इसमें मिर्च डाल दिया है। इसको बॉईल होने तक हम वो करते हैं। अब इसको थोड़ा मतलब फ्राई करते हैं। हल्दी नहीं लाया भैया? सब चीज़ लिया है मैं। हल्दी भी? अब ये तो गाइस फ्राई हो रही है। अब इसमें जाएगा तो प्याज डाल दे। प्याज फ्राई होने दो भैया। हो गई फ्राई है, जल जाएगी। चटाई पे धर दो इसको। कोई ना। ये देखो गाइस अब इसमें प्याज डल चुके हैं। देख सकते हो गाइस इसमें प्याज डल चुके हैं। अब इसमें जाने वाला है मसाला टमाटर के बाद। जाएगा। पहले इसमें टमाटर जाएगा, फिर इसमें जाएगा मसाला। ये देख सकते हो गाइस, मैं आपको ऊपर से दिखाता हूँ। चिमटा देना भैया, चिमटा। तो गाइस अभी हमारे प्याज मतलब गाइस अभी थोड़े मतलब फ्राई हो जाएंगे ये। उसके बाद हम प्याज नहीं है गाइस, ये थोड़े टमाटर मतलब थोड़े मेल्ट हो जाएंगे। फिर उसके बाद हम इसमें डालने वाले हैं मसाले। मैंने मिक्स कर रखे हैं सारे, ठीक है। इसमें मुझे लगता है इसमें थोड़ा पानी डालना पड़ेगा। पानी से नहीं तो फिर जल जाएगा नहीं मसाला। ये थोड़ा सा चिन्ना डाल तेरे हिसाब से डाल। एक ढक्कन डालो गाइस, ये देख सकते हो। अब हमने इसमें डाल रहे हैं पास्ता। गाइस देखो थोड़ा मसाला नहीं जल गया इसलिए हमने पानी डाला है। गाइस अभी इसमें हम डालेंगे पास्ता जो हमने उबाले थे। गाइस अब इसके बाद लगेगी सिर्फ 2 मिनट गाइस ओनली। गाइस हमारा पूरा काम हो चुका है कंप्लीट। इसके बाद लगेगा गाइस 2 मिनट और ये हो गया रेडी। अब डालेंगे और मसाले। गाइस देख सकते हो आप, ये हमारी इसमें पास्ते रेडी होने वाले हैं गाइस। बच्चों भूख लग रही है? कितनी तेज? बच्चे उदास हुए पड़े हैं भूख से। सबको भूख लग रही है, बच्चों को। तुझे भी लग रही है भूख? तुम दोनों को भी लग रही है? ठीक है। और तुमको? यस। तो गाइस ये होने वाला है रेडी। और ये इसमें हलवाई मसाले ही मसाला डाला जा रहा है बार बार। इसमें थोड़ा हल्दी का फ्लेवर भी काम चाहिए। अच्छा, हल्दी का फ्लेवर, ठीक है। ये पीला होगा जब इसमें असली स्वाद है। तो गाइस पास्ते हो चुके हैं रेडी। लगभग रेडी हो चुके हैं। अभी इसको हम डालते हैं खाने के लिए। 90% रेडी हो चुके हैं, बस इनको थोड़ा सा वो करना है। अब थोड़ा सा इसे गरम करना है। बस बच्चों थोड़ा सा और सब्र कर लो, फिर अपने पास से रेडी होने वाले हैं। तो गाइस देख सकते हो आप, ये हमारे पास्ते रेडी। और ये हमारी टीम भी पूरी रेडी खाने के लिए। खाने के लिए। देख सकते हो गाइस, ये देख सकते हो। ऊपर देख ले पहले तो सुबह पोस्ट कर दो, पोस्ट कर। ये हमने चूल्हा कर दिया है ऑफ गाइस, जिससे आग फैले नहीं, क्योंकि आग गर्मी है गाइस। आप देख सकते हो इधर लकड़ियाँ हैं, तो इनमें आग भी लग सकती है रात को। भैया गाइस ये व्यू देख सकते हो आप रात का, हमारे गार्डन में गाइस हम ये देख सकते हो आप। अब हम बच्चों को फ्री करके बस गाइस भेजने वाले हैं। भैया कुछ दिख नहीं रहा है। अब बच्चों के लिए हम डाल रहे हैं। ओके गाइस, ये देख सकते हो। ये देख सकते हो गाइस। तो गाइस देखो हमारे पास तो एकदम बढ़िया मैंने
स्वादिष्ट। तो कैसा लगे फैमिली पास पे? तो गाइस कैसे लगे आपको? बच्चों कैसे लगा टेस्ट खाने में? अच्छा। मजा आ रहा है? हाँ। मजा आ रहा है? लाइक भाई ये तो खाने में ध्यान दे रहा है, तो मसाले इसको शायद कम लग रहे हैं कुछ इन दोनों बच्चों को। तो गाइस आप वीडियो को लाइक शेयर फॉलो और कमेंट कर दें और सब्सक्राइब भी किए और सब्सक्राइब भी कर दें। और शेयर सबको करें। तो हम मिलते हैं अब आपको बाय अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।